एवरीवन, वेलकम टू क्रिएटिव आर्ट बाय रोजा। आज मैं रिव्यू और अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ फेबर क्रिस्टल का 12 पोस्टर कलर्स। ये कलर रिच वाइब्रेंट कलर्स हैं और ये टिन बॉक्स में आता है। इसके ऊपर ट्रांसपेरेंट जरी है जो मैं आपको खोल के अभी दिखाऊंगी। ये मैंने लोकल मार्केट से परचेज़ किया है। आप इसे ऑनलाइन अमेज़ॉन से भी परचेज़ कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगी आपको। ये पैकेट मुझे 170 रुपीज़ का मिला है। आप देख सकते हैं 12 पोस्टर कलर्स है इसमें। ये स्टूडेंट्स के लिए, बिगिनर्स के लिए बहुत ही अच्छा किट्स है। और इसके पीछे आपको सारे कलर्स का नाम भी मेंशन किया गया है और इसके डिफरेंट शेड्स आपको मिल जाएंगे इसमें कलर्स के, जो कि बहुत ही अच्छा है। इसके साथ ही आपको एक कंपटीशन का एंट्री कूपन भी मिलेगा इसके अंदर। मैंने अभी इसको परचेस किया है, इसलिए ये कूपन मैं यूज़ नहीं कर सकती अभी, क्योंकि इसका लास्ट डेट 30 सितंबर का दिया गया है। बट नेक्स्ट ईयर मैं फिर से परचेज़ करूँगी और इस कंपटीशन में ज़रूर किसी न किसी को पार्टिसिपेट करने के लिए दूँगी। इसके बारे में मैं भी और एक वीडियो बनाऊँगी, आप वो चेक कर सकते हैं किस तरह आप इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, मैं आपको बताऊँगी। इसके साथ आपको 12 ब्यूटीफुल रिच वाइब्रेंट कलर मिल रहे हैं। आप देख सकते हैं ये ग्लास बोतल में आपको मिलेगा। $10 ml बोतल में कलर है। इसके साथ आपको कलर का नाम और उसका नंबर भी आपको मिलेगा। स्टूडेंट्स के लिए, बिगिनर्स के लिए बहुत ही अच्छा किट है। आपको मैं इसको खोल के भी दिखा रही हूँ। इसका कलर बहुत ही अच्छा और ब्राइट कलर है, आप देख सकते हैं। बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब आप इसको यूज करें उसको अच्छे से मिक्स करके यूज़ करें और उसके बाद अच्छे से डब्बे को बंद करें। आप देख सकते हैं डिफरेंट शेड्स है इसमें। आपको टोटल 12 कलर्स मिल रहे हैं। बहुत ही प्यारे कलर्स हैं। मैं इनको यूज़ करके बहुत ही अच्छा पेंटिंग आपको बताऊंगी जल्द ही। सो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल। अगर आपको ये वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें। बिगिनर्स के लिए मेरे ख्याल से बहुत ही अच्छा किट है, आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और क्लास 1 से लेकर 10 तक अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप कंपटीशन में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।